औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद कैसर शाह और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अल सैयद गोट फार्म के नाम पर। तो व्यूअर्स माशाल्लाह आपने लाजमी पढ़नी है, क्योंकि आज आपको मैं एक ऐसे भाई का शौक़ चेक करवा रहा हूँ। इंशाल्लाह आप उसके ज़बानी उसका शौक़ सुनेंगे तो इंशाल्लाह आपका दिल खुश हो जाएगा। बाकी डिटेल आगे चलकर इंशाल्लाह आपसे मैं शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले आपसे छोटी सी दरख्वास्त है कि वीडियो अच्छी लगे और जानवर अच्छे लगें तो अल सैयद गोट फार्म को आपने लाजमी सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, साथ में घंटी के बटन को लाजमी प्रेस करना है ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त पहुंचता रहे। तो व्यूअर्स, ये बकरियां कहां पर हैं, क्या ये बकरियां फार सेल हैं, इन बकरियों के नीचे दूध कितना होता है, ये बकरियां बच्चे कितने देती हैं, ये सारी डिटेल आगे चलकर इंशाल्लाह आपसे शेयर करने जा रहा हूं। लेकिन उससे पहले आपसे छोटी सी दरख्वास्त है, क्योंकि आपके लिए आपका भाई पता नहीं कितना कितना सफ़र करके आपको शौक़ करवाने के लिए माशाल्लाह जी मशहूर रेवड़ चेक करवाता है। तो आज माशाल्लाह जी भाई का शौक़ चेक करें। माशाल्लाह आपने लाजमी पढ़नी है, क्योंकि माशाल्लाह पढ़ने से आपका तो कुछ नहीं जाता, लेकिन जानवरों को जो है ना जी, जानवरों की भलाई हो जाती है। बाकी व्यूअर्स यार, लेना देना नसीब की बात है, सवाब की नीयत से जानवर चेक कर लें। ये अभी मैं आपको दो जानवर चेक करा रहा हूँ, माशाल्लाह दोनों फीमेल हैं जी, प्योर अंबर सरी पहला सुआ है जी। ये तो आगे चलकर सुफियान भाई आपने बताना है। ये माशाल्लाह जी प्योर अंबर सरी, माशाल्लाह ये चीज़ें हैं। हर बंदा बोलता है कि यार मेरे पास जानवर हैं तो अंबर सरी हैं, लेकिन प्योर अंबर सरी किसी के पास नहीं होते। तो ये माशाल्लाह जी प्योर अंबर सरी जानवर हैं। सुफियान भाई ने दो बकरियां पकड़ी हुई हैं जी, बाकी पीछे भी आप देख सकते हैं माशाल्लाह काफ़ी बकरियां और भी हैं। इंशाल्लाह आपको शौक़ चेक करवाऊँगा, लेकिन उससे पहले जो है ना जी, ये माशाल्लाह दो बकरियां चेक कर लें जी। इनकी हाइट की अगर बात की जाए तो 40 प्लस होगी सुफियान भाई। ये वाली 42 में है जी, जी क्या बात है माशाल्लाह जी। और ये वाली तकरीबन 42 होगी। तो ये अभी इसने बच्चे दिए हैं या नहीं? क्यों नहीं क्रॉस करवाई? अब कराएंगे। अच्छा, मुंह से कितने दांत है? पहले सुबह में है तकरीबन 6 दांत में है। 6 दांत में है और पहली दफ़ा ये बच्चे देंगी। और ये वाली ये भी 6 दांत में है जी। क्या बात है सुफियान भाई, यार माशाल्लाह, अल्लाह पाक इनके नसीब में करे जी। और ये खीरी है जी, क्या बात है जी, क्या बात है जी, माशाल्लाह ज़बरदस्त। इंशाल्लाह भाई से बातचीत करेंगे, पहले जानवर भाई के जो है ना जी मैं अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकूँ। ये देखें जी, अभी दांतों में जो है ना माशाल्लाह खीरी है। ना करें यार, यकीन करें वाकई खीरी है मुझे जी। क्या बात हो गया, ये शौक चेक करें ना, ठीक है ना जी। आज भाई का आगे शौक चेक किया है जी, यकीन करो एंड हो गई है। क्या बात है जी, क्या बात है, अल्लाह पाक मजीद तरक्की दे जी। ये देखें जी माशाल्लाह भाई का शौक चेक करें, ये अभी खीरी है जी। अभी दांतों में ये देख लें, लापर इसके चेक करें जी, कानों की लेंथ चेक करें जी, वाइट आइज में चिप के सिंग में पोड़े माशाल्लाह इनके चेक करें जी। बैल के जितनी मोटी लेग में है जी, शौक वाले जानवर हैं व्यूअर्स। और ये देख लें, ये क्या है, नर है? नहीं, ये भी फीमेल है। ना करें यार माशाल्लाह, फेस ब्यूटी चेक करें, नकोड़ा चेक करें, मुझे तो लग रहा था कि ये नर है जी। ये भी मादा है जी, कमाल है जी कमाल। और जानवर लेकर आए जी, ये देखें जी माशाल्लाह, ये भी बकरी है जी, चेक करें व्यूअर्स। क्या बात है जी, क्या बात है जी। बाकी इंशाल्लाह व्यूअर्स आप जो है ना जी शौक़ करें, सुफियान भाई आपका शौक़ का 100% ख्याल रखेगा और इंशाल्लाह आपको ऐसा ही शौक़ करवाएगा। बाकी मोबाइल नंबर वगैरह, ये मुंह से कितने दांत है जी? 6 दांत है जी, कमाल है। आगे करें जी, आगे करें, ठीक हो जी, ठीक हो गया माशाल्लाह जी। ये देख लें जी, ये भी इसने बच्चे दिए हुए हैं? अच्छा, हैं अभी बच्चे, माशाल्लाह जी। ये देखें जी, वो बोलते हैं ना जी 5-5, 6-6 किलो, 7-7 किलो दूध नहीं देती बकरियां, लेकिन देती हैं। वो इस नस्ल की बकरियां होती हैं, प्योर अंबरसरी बीतल जो होती है ना जी, वो 5-5, 6-6 लीटर भी दूध देती हैं। बाकी माशाल्लाह जी खूबसूरती आप लोगों के सामने है जी, क्या बात है जी। चलें जी, चलें सुफियान भाई, चलें। बाकी यार वीडियो थोड़ी सी लंबी ज़रूर बनेगी। बाकी इंशाल्लाह भाई का आपको शौक़ जो है ना जी मैं सही तरह से चेक कराऊँगा। ये देख लें जी, कमाल की चीज़ है जी। ये देखें, ऐसे जानवर मंडियों से
ख़रीदना एक बंदे का ख्वाब होता है। तो मेरा यही मशवरा है कि ऐसे जानवर मंडियों पर नहीं आते। ये इलाकों में जो भाई शौक़ करते हैं ना जी, जो लाखों करोड़ों रुपए लगाते हैं, उसके बाद ऐसे शौक़ होते हैं उनके। बाकी भाईजान गुजारिश है कि जनाब आपने काफ़ी चैनल देखे होने हैं। जी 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 बिल्कुल। ऐसा शौक ना जी, असि बड़ा सफ़र करके आए हैं। जी जी बिल्कुल। भाइयों की खातिर के यार भाइयों ने शौक चेक क्या बात है जी। सुफियान भाई का कहने का मतलब है कि जी आपने लाखों और भी वीडियो देखी होंगी, ठीक है, लेकिन आल सैयद गोट फार्म वाले आपको इंशाल्लाह जी शौक़ करवाएंगे और लोगों का शौक़ भी चेक करवाएंगे। आप शौक़ करो, इंशाल्लाह ऐसे जानवरों का आपको शौक़ करवाएंगे। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। सुफियान भाई ये मुँह से क्या है यार? 6 दांत है माशाल्लाह यार। इसके लापर कितने इंच के होंगे वैसे आपस की बात? इनकी टेप तो है मेरे पास। हाँ वो पमाइश करें, पमाइश करें, पकड़ें भाई। बाकी ये इजाज़ साहब हैं जी, और माशाल्लाह जी इस भाई का शौक़ है। वैसे तो ये इसका जो रियल नेम है इजाज़ है, और जो इसका नेम मशहूर है वो है जज्जी जोया। जज्जी जोया ये माशाल्लाह इसका शौक़ है जी। इसके ज़बानी सुनेंगे, ठीक है जी माशाल्लाह जी। ये देख लें जी, मेरे ख्याल से 18 इंच है जी। क्या बात है। 15 इंच तो मैंने अपनी ज़िंदगी में सुना है कि कानों की लेंथ होती है, लेकिन 18 इंच फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ कि 18 इंच माशाल्लाह जी लंबे कानों वाली बकरी। क्या बात है, क्या बात है। सुफियान भाई लव यू हो गया। अच्छा तो सुफियान भाई और भी शौक़ चेक करवाएं यार, कोई काले डब्बे में शौक़ चेक करवाएं जी। क्या बात है जी, ये चेक कर लें जी माशाल्लाह। इधर ले आए सुफियान भाई, इधर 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 ले आए ना, ये देख लें जी। क्या बात है, ज़बरदस्त। सुफियान भाई ये फार सेल है? नहीं, ये अपने शौक वास्ते हैं। अच्छा भाई ने, अच्छा भाइयों ने शौक़ किया हुआ है। हाँ जी। इजाज़ साहब इधर आए, आगे हैं इजाज़ भाई। जज्जी जोया भाई आप आ जाएं यार, आप बोलने में मुझे होशियार लग रहे हैं ना, एक बंदे को होता है ना जी। जी अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम अस्सलाम। सर क्या हाल है, ठीक हो? ठीक ठाक, शुक्र अल्लाह। सर कितनी बकरियां हैं आपके पास? अपने पास ये देख लो 40 35-40। अच्छा 35-40 बकरियां हैं। तो सर कब का शौक किया हुआ है? ये हमारे दादा परदादा ला। क्या बात है जी, क्या बात है। बहुत माशाल्लाह पुराना शौक किया हुआ है। तो सर अगर कोई भाई दोस्त आपको मजबूर कर दे कि यार हमने आपके जानवरों की ब्लड लाइन लेनी है, तो क्या आप मेहरबानी करेंगे? आप सोचेंगे इसके बारे में। क्या बात है जी। बाकी यार लेना देना होता है नसीब की बात। बाकी ये जानवर रखने, बकरियां पालना और बकरियां रखना, ये हमारे नबी की भी सुन्नत है। और किसी ने क्या, मेरे ख्याल से 1,24,000 पैगंबर है, कोई ऐसा पैगंबर नहीं है जिसने बकरियां ना चराई हों, ठीक है ना। बाकी अगर किसी के घर में कोई गुर्बत आ जाए या किसी के घर में कोई तंगदस्ती आ जाए, तो मेरा यही मशवरा है कि 1-2 बकरियां लेकर ना वो पालें, इंशाल्लाह अल्लाह पाक बरकत डालता है इस काम में। बाकी आपका यार मैंने नाम नहीं पूछा। मोहम्मद आसिफ साहब। सर लोकेशन बता दें, कहाँ की है ये? जी ठीक हो गया माशाल्लाह जी, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। अच्छा तो सुफियान भाई के साथ आप बहुत तावन कर रहे हैं, ठीक है जी, और अल्हम्दुलिल्लाह हम भी काफ़ी सफ़र करके आए हैं। आसिफ भाई नाम बोला है ना, तो आसिफ भाई इधर किसी किस्म का कोई मसला मसलाई तो नहीं हो सकता? मसलन कोई अगर आपका शौक़ चेक करने आए और रास्ते में कोई मसला मसलाइत बन जाए, या इधर आए तो उसके साथ मसला मसलाइत बन जाए, किसी किस्म का कोई यहाँ डरने वाला कोई इलाका तो नहीं है ना, ख़तरनाक तो नहीं? क्या बात है जी, लाभी हो गया। अच्छा तो आसिफ भाई की ज़बानी आपने बात सुनी है कि ये हमारे जो है ना दादा परदादा तब का ये हमने शौक़ किया हुआ है, काफ़ी पुराना शौक़ है जी। चीज़ें आप देख सकते हैं जी, ऐसी चीज़ें रखने पर टाइम लगता है और ऐसी नस्ल बढ़ाने पर भी टाइम लगता है। तो वो वाली यार ले हैं पट, वो 6 दांत वाले। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, क्या बात है व्यूअर्स। यार यकीन करें बहुत ही माशाल्लाह जी शौक़ वाला जानवर है जी। चेक कर लें जी, टोटल जानवर चेक कर लें जी। बाकी आसिफ भाई का कहना है कि यार हमने जो है ना काफ़ी ये पुराना शौक़ किया हुआ है। अगर कोई भाई दोस्त वैसे शौक़ करने आता है या रेवड़ चेक करने आता है तो मोस्ट वेलकम, आएँ विज़िट करें हमारे फार्म का। तो लोकेशन वगैरह आसिफ भाई ने बता दिया है, मोबाइल नंबर भी इंशाल्लाह आसिफ भाई का लेंगे। बाकी जो असल इनका हीरो है ना, जिसे हम हीरो बोलेंगे, जो इन बकरियों का असल हीरो है वो है इजाज़ उर्फ जज्जी जोया, ठीक है जी। ये उसके पास माशाल्लाह जी ये जानवर हैं जी। तो सुफियान भाई इंशाल्लाह आपका जो है ना जी शौक़ करवाएगा। सुफियान भाई का जो है ना जी स्टार्टिंग से यही काम है, बीतल नागरे का, अंबरसरी का, ठीक है। तो सुफियान भाई मोबाइल नंबर मेंशन करें जी। 0308 0308
दोबारा बोलें जी। 0308 0308 86 86 30 803 800 803 803 0308 86 30 803। ये है सुफियान भाई का मोबाइल नंबर। और अभी देख सकते हैं सुफियान भाई की हाइट से अंदाज़ा लगा सकते हैं और आसिफ भाई की हाइट से भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि माशाल्लाह बकरियों की कितनी हाइट है। बाकी माशाल्लाह जी शौक़ वाले जानवर हैं व्यूअर्स। और अल सैयद को लाजमी आपने अल सैयद गोट फार्म को सब्सक्राइब करना है, क्योंकि आपकी खातिर ही हम जो है ना जी इतना सफ़र करके वीडियो बनाते हैं। इसे भी आगे करें यार, फ्रंट पर करें, फ्रंट पर नहीं यार, छोड़ दें उसे, पकड़ें उस बकरी को, पकड़ें ना आप। इस पार्ट का बोल रहा था मैं। माशाल्लाह जी। अच्छा तो सुफियान भाई, अगर कोई भाई दोस्त ऐसे जानवर लेना चाहे तो क्या आपके पास अवेलेबल होते हैं? जरूर इंशाल्लाह, नंबर बता दिया है, उस नंबर पर रब्ता करेंगे इंशाल्लाह, उस भाई का ऐसा ही शौक पूरा कराएंगे। क्या बात है जी, क्या बात है। आसिफ भाई मोबाइल नंबर दे दें जी। 0301 जी जी 799 जी जी 0081। क्या बात है जी, लव यू हो गया। अच्छा ये आसिफ भाई का मोबाइल नंबर है। और ये है बबर शेर, जिसने शौक किया हुआ है। अभी ये मुझे ये तो बोल रहा था कि आसिफ भाई बोल रहे थे कि अगर इधर से आप कोई एक पार्ट चूज़ करते हैं ना, तो उसका आप इस भाई को 20 लाख भी देना चाहें तो ये नहीं सेल करेगा। ये होता है जी शौक, ठीक है ना व्यूअर्स, ये होता है शौक। क्योंकि पैसा जो है ना जी आने जाने वाली चीज़ है, ऐसी चीज़ें बार बार नहीं मिलती, ठीक है ना जी। तो ये इजाज़ भाई उर्फ जज्जी जोया है जी, इसका ये माशाल्लाह जी शौक है। तो इनके जो है ना जी दादा, काफ़ी यानी कि पुराना शौक है यार, काफ़ी सर्विस है इन लोगों की इस फील्ड में, ठीक है व्यूअर्स। तो मैं आपको वही चीज़ दिखाऊंगा, वही चीज़ बताऊंगा जो इंशाल्लाह जी रियल होगी और हक पर मुबनी होगी, ठीक है व्यूअर्स। आसिफ भाई का मोबाइल नंबर मेंशन किया है, आपके पास है मोबाइल? हाँ जी सर बता दें, मोबाइल नंबर बता दें। जी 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 जी, ठीक हो गया जी। ये है जी माशाल्लाह जी इजाज़ भाई का मोबाइल नंबर, और आसिफ भाई का नंबर भी मैंने मेंशन कर दिया। यार थोड़ा सा चला फिरा कर तो ये जोड़ा चेक कराएं यार सुफियान भाई। ले जाएं जी, ले जाएं, ले जाएं। माशाल्लाह जी माशाल्लाह यार, आपने लाजमी पढ़नी, वापस ले आएँ सुफियान भाई। इसके चलाने फिराने का अंदाज़ भी मैं अपने व्यूअर्स के साथ शेयर कर सकूं। बाकी कुछ ऐसे यूट्यूबर हैं, पता नहीं होता कुछ है, दिखाते कुछ है, बताते कुछ हैं व्यूअर्स, लेकिन अल्लाह खैर करेगा, इंशाल्लाह आपके साथ वो डिटेल शेयर होगी जो हक पर मुबनी होगी। एक दफ़ा शौक़ करें, इंशाल्लाह अल सैयद गोट फार्म वाले आपका जो है ना जी शौक़ करवाएंगे। हर चीज़ ने इधर ही रह जाना है इंशाल्लाह व्यूअर्स। आप एक दफ़ा राब्ता तो करें, इंशाल्लाह 100% मेरी गारंटी है कि ऐसे जानवरों का इंशाल्लाह आपके साथ जो है ना जी आपका शौक़ पूरा होगा जी। क्या बात है, क्या बात है जी, माशाल्लाह। ठीक है व्यूअर्स, तो अभी ये खिला के आ रहे हैं इन्हें? वैसे मुंगरे खवा रहे हैं, दूसरा बरसीन है, बाद बरसीन लांगी। अच्छा बरसीन है और किक्कर की फली हैं, और ये वाला जो है ना जी, अच्छा अच्छा, ये वो जो सब्ज़ी वगैरह होती है, हाँ ये भी फली है जी। ये वो ना जी सालन के लिए भी इस्तेमाल की जाती है, माशाल्लाह बहुत टेस्टी सालन होता है। और हमारे इलाके में तो ये तकरीबन 100 रुपये किलो मिल रहा है, और इधर ही बकरियां खा रही हैं। ये देखो, ये होता है जी मोहब्बत इन जानवरों के साथ, ठीक है। और ये मुकम्मल रेवड़ एक साथ इकट्ठा करें ना जी, क्या बात है, क्या बात है, माशाल्लाह। बस बैठे उधर ना जाएं, बस ठीक हो गया। 0308 86 30 803, ये है जी सुफियान भाई का मोबाइल नंबर। तो सुफियान भाई एक माशाल्लाह आप जो है ना जी ब्रांड बन चुके हैं, और माशाल्लाह जी पूरे पाकिस्तान में सुफियान भाई के जानवर जा रहे हैं। एक दफ़ा रब्ता ज़रूर करें सुफियान भाई के साथ। सुफियान भाई माशाल्लाह जी बहुत अच्छा शौक़ करवाने वाला बंदा है, और माशाल्लाह रियल में काम करने वाला बंदा है। तो आप मुझे इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह मुलाकात करूँगा नेक्स्ट वीडियो में। तो उस वक्त तक अपना भी ख्याल रखें, मुझे भी दुआओं में याद रखें। तो ओके, अल्लाह हाफिज़।